हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप सब। आप सभी का स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट की वर्कशीट सॉल्व करेंगे। आपका जो वीक है वो 24 चल रहा है और टॉपिक आई एंड ई साउंड, यानी कि आई ई और ई का ए साउंड हम पढ़ेंगे। चलिए, रीड द गिवन वर्ड्स लाउडली, पुट द आई साउंड वर्ड्स इन ग्रीन, ओके बॉक्सेस, एंड ओ साउंड वर्ड्स इन पिंक बॉक्सेस। आपको पिंक बॉक्स में ई साउंड वाले लिखने हैं और आई साउंड वाले आपको ग्रीन बॉक्स में लिखने हैं। तो चलिए, पहले मैं आई साउंड वाले, जैसे यहाँ पर येलो कलर में है तो मैं आपको येलो कलर ले लेती हूँ और उसमें आई साउंड, जिसमें भी आई आ रहा है जो बीच में, उसमें लगाएंगे। इसमें आई आ रहा है, लगा दिया। इसमें भी आई है, लगा दिया। इसमें भी आई है, इसमें भी आई है। ठीक है, आई साउंड को आपको किस में करना था? ग्रीन में लिखना था। चलिए, अब ओ साउंड वाला आपको देखना है। ओ साउंड किससे कर रखा है? ब्लू से। तो चलिए, मैं ब्लू ले लेती हूँ और यहाँ पे देखो ओ साउंड है, यहाँ पे ई साउंड वाला है ना। जनरली यहाँ थोड़ा सा शायद एरर हो गया है। तो ओ साउंड वाले आपके ये हैं जिसके बीच में ओ आ रहा है, और वो भी आई थिंक एक ही है। और ई साउंड वाले पे लगाइए आप यस, जैम, पेन, जिसके बीच में भी ई एन नजर आ रहा है आपको, उस पे आप गोला लगा दीजिए। सुपर। ई ओ वाला शायद यहाँ पे एरर से दे दिया है, कोई बात नहीं। तो चलिए, अब हम इन्हें लिखना शुरू करेंगे। मैं एक बार आपको लिख के दिखा देती हूँ, फिर हम इसको रीड भी करेंगे। जैसे बिग आई साउंड वाले आपको लिखने हैं, तो ये क्या हो जाएगा? टिप। ठीक है, इसमें आप लिखेंगे पेट, इसमें आप लिखेंगे बिब। ठीक है, एक आपका इसमें रह गया है बिन। ठीक है, चलिए मैं एक बार देखती हूँ। बिग हो गया है, टिप हो गया है, कुछ एक इसमें पेट भी। हाँ, एक आई का साउंड इसमें नहीं दे रखा है। देखिए आप, कितना है आई का? 1 2 3 4 5, टोटल 5 है। और ये कितने बने हुए हैं आपके? 6 बने हुए। तो आप इसमें अपनी तरफ से भी एक लिख सकते हैं, जैसे रिन लिख लें आप आई साउंड वाले। अब आपको ई साउंड वाला लिखना है, तो क्या है? पेट तो ऑलरेडी लिखा हुआ है। तो चलिए, आगे क्या है? यस और पेन। तो मैं यहाँ पर आपको यस लिख देती हूँ, यहाँ पर पेन, वेब और जैम, वेब, जैम, और यहाँ पे लेग लिख देती हूँ। ठीक है, तो चलिए अब एक दफा इन वर्ड्स को हम पढ़ भी लेते हैं, क्या है, ताकि आपको क्लियर रहे। BIG बिग, PET पेट, YES yes, PEN pen, TIP tip, WEB web, PIT pit, GEM gem, BIB bib, LEG leg, BIN bin, JET jet, TEN 10, DOT डॉट। ये डॉट यहाँ पर एक्स्ट्रा आ गया है, मतलब आई मीन ओ साउंड का आ गया है इसमें, कोई बात नहीं। अब आपको क्या करना है? लुक एट द पिक्चर्स एंड राइट देयर नेम्स। आपको पिक्चर देखनी है और उसका नाम लिखना है कि क्या है। ये क्या है बच्चों? बिन, जिसमें हम कूड़ा डालते हैं ना, उसको बिन कहते हैं। ये क्या है? जेट। तो आप इसमें जेट लिखेंगे। जेट की स्पेलिंग आपको पता है क्या है? हाँ, बताइए मुझे। JET, वेरी गुड। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं।
ये इसके पास क्या है, PET, पेट। पेट यानी कि जो भी हम अपने घर में पालतू जानवर रखते हैं ना, जिसकी देखभाल करते हैं हम और उसको खाना खिलाते हैं, उसको जो चाहिए होता है वो देते हैं, उसकी देखभाल करते हैं। ठीक, तो आपको यहाँ पे क्या लिखेंगे, PET, पेट। ठीक है बच्चों, ये क्या है, NIB, निब। ये क्या है, hen, HEN, hen। hen आप लिखेंगे। चलिए अब आपको क्या करना है, ऑब्जर्व द गिवन ग्रिड, जो ये ग्रिड दी गई है उसको ऑब्जर्व करना है और फाइंड द वर्ड्स विथ आई और ई से आपको वर्ड्स को ढूंढना है। ठीक है, एक आपको यहाँ पे बिट मिल गया है, यहाँ पर एक 10 मिल गया आपको। चलिए यहाँ पर एक बिन मिल गया है आपको, और आपको यहाँ पर एक डिग मिल गया है। ठीक है, डिग के बाद आप ढूंढे इसमें और आपको क्या नजर आ रहा है, चलिए चलिए ढूंढिए, आप भी ढूंढिए, मैं भी ढूंढ रही हूँ। यहाँ पर आपको नेट नजर आ रहा है एक। ठीक है, ये हो गया। तो चलिए हम लिखते हैं, हमें कितने आई वाले क्या क्या मिले हैं। आई थिंक बेब ऑलरेडी लिखा हुआ है यहाँ पर ना। एक सेकेंड, क्या लिखा, बिट। तो हमने क्या ढूंढा आई वाले में, हमने ढूंढा है बिन, हमने इसमें ढूंढ लिया है बिन। और हमने क्या ढूंढा है, आई वाले में हम देखते हैं, हमने एक डिग ढूंढा है, तो आप इसमें यहाँ पर एक डिग भी लिखेंगे, DIG, डिग। और देखिए हमने आई वाले में क्या ढूंढा है, बिट था, हमने बिन ढूंढा और डिग ढूंढा, और हमें एक आई वाला और ढूंढना है। तो आप देखिए क्या बन रहा है। ओके, हाँ अब आप इसमें देख सकते हैं ये टिप भी बन रहा है यहाँ पे, जब हम टिप देते हैं ना, तो आप एक और वर्ड यहाँ पर लिख सकते हैं, आई में क्या बना, टिप। ठीक है, तो चलिए अब हमें ई वाले ढूंढने हैं। तो हमने क्या क्या ढूंढा, 10 ढूंढा और नेट। पहले तो 10, फिर हमने नेट ढूंढा जो कि NET, नेट है। चलिए और देखते हैं और क्या ढूंढा, ई वाले साउंड हमने और कौन से ढूंढे थे, नेट हो गया, 10 हो गया, और ढूंढिए एक आप यहाँ पे सेट भी लिख सकते हैं, SET, सेट। तो आप सेट भी लिखे वहां पर एक सेट। अब आपको एक और अक्षर ढूंढना है, सॉरी एक और वर्ड ढूंढना है जिसमें ई साउंड होगा। तो चलिए ढूंढते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि रेड मिलेगा क्या, क्या मिलेगा, चलिए देखते हैं। एक ई साउंड और नेट तो मैं लिख चुकी हूँ ना शायद, हाँ नेट। एक और साउंड ई वाला ढूंढना है, चलिए देखते हैं ई से और क्या बन रहा है। ओके, क्या मिला आपको, GET, गेट, मिलना। तो हम ढूंढ ही रहे थे और हमें मिल भी गया, GET, गेट। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू सो मच, और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं सबसे पहले आप तक पहुंचे और आपकी जो वर्कशीट है वो समय पर सॉल्व हो सके। थैंक यू सो मच।